गांव के पास एक छोड़ा हुआ रेलवे स्टेशन था जहां रात को सीटी और पैरों की आवाजें सुनाई देती थी। एक रात एक आदमी शॉर्टकट लेते हुए वहां पहुंचा। प्लेटफार्म पर लालटेन जल रहा था और एक बुढ़ा टिकट चेक कर खड़ा था। वो बिना बोले टिकट मांगने को हाथ बढ़ाता है। आदमी डर कर पीछे हटता है और सब कुछ धुंध में बदल जाता है। गांव वाले बताते हैं कि वहां टिकट चेक कर वहीं ड्यूटी करते मर गया था।